हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको सिखाएंगे आपके लूडो में आवाज़ कम हो गई है या फिर बंद हो गई है तो हम आज उसको चालू करना सिखाएंगे। पहले आपको इधर लाल वाले आइकन पर सेटिंग में जाना है। इसमें से आप जो स्पीकर का बटन देख रहे हो, एक तो उसको करना है और एक ये म्यूजिक वाला भी सही करना है। अब देख सकते हैं आप म्यूजिक ऑन हो गया है।